नमस्कार दोस्तों, मैं नीलेश पाटिल लील टेप में आपका स्वागत करता हूँ। यूएसबी प्लेयर का आईसी प्रॉब्लम, नो साउंड प्रॉब्लम आप सॉल्व करेंगे। देखते रहिए। पहले यूएसबी प्लेयर को ओपन करेंगे। यूएसबी प्लेयर कॉर्ड रीडर और ब्लूटूथ अटैच वाला है। इसमें माइक सिस्टम भी है। अभी इसको ओपन करते हैं। आईसी नो साउंड प्रॉब्लम में कैपेसिटर भी जा सकता है या फिर और भी कुछ रीजंस है, वो पहले चेक करना पड़ता है। कैपेसिटर गया तो भी प्रॉब्लम हो जाता है, ऑडियो नहीं आती। लेकिन एक चैनल की ऑडियो नहीं आ रही, तो ये डबल आईसी वाला बोर्ड है 4440। तो मैंने इसको पहली बार खोल के देखा था, तो इसमें मैंने चेक किया था आईसी का प्रॉब्लम है करके। आईसी लिक्विड छोड़ती है, नहीं तो फिर उसका एक पॉइंट ख़राब हो जाता है, नहीं तो फिर उसके जो सप्लाई पिन जो होती है उसके ऊपर सप्लाई चेक करना पड़ता है मल्टीमीटर से। वैसे तो 99% वो दिख ही जाता है कि आईसी ख़राब हो गई करके, लेकिन कुछ टाइम में ऐसा हो जाता है कि आईसी के ऊपर वोल्टेज चेक करके ही समझ में आता है। या फिर ऑडियो जो पिन रहती है उसके ऊपर थोड़ा सा टेस्टर से या फिर जो अपने कुछ भी एक एटम से ऐसा कुछ ये लगा के देखा, उसने अगर कुछ हमिंग नहीं दी तो भी आईसी समझ में आ जाती कि आईसी गई करके। तो अभी हम इसको रिमूव करते हैं बोर्ड को। इसको नीचे से 2 स्क्रू है। उसके बाद में हीटसिंक को भी करना पड़ेगा। हीटसिंक में भी 4 स्क्रू लगे हुए हैं और डबल आईसी का बोर्ड है ये 4440 वाला। इसमें अभी रिमूव कर लेते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी होंगी दोस्तों, लेकिन आपको फुल प्रोसेस दिखाना है, इसलिए मैंने वीडियो थोड़ी लंबी बनाई। ये अभी हीटसिंक के 4 स्क्रू निकल रहे। इसकी स्क्रू की प्रॉपर फिटिंग करना है बाद में हमें, क्योंकि अभी भी ये फिट है, वैसे ही फिट बाद में भी करना है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक, सब्सक्राइब और घंटे का बटन ज़रूर दबाना दोस्तों, ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक के पहुंच सके। आपको कुछ भी प्रॉब्लम रहा तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। ये अभी मैंने हीटसिंक रिमूव कर ली। अभी ये आईसी जो है ये सॉल्यूशन और उसमें से जो लिक्विड निकल गया उसकी वजह से एकदम टाइट चिपकी हुई है बोर्ड से, तो इसको हमें से अलग करना पड़ेगा बोर्ड में से। उसके बाद में शोल्डर से डीशोल्डरिंग करने पड़ेंगे। उसके लिए हमें शोल्डर, टेस्टर, पेंचिस, डीशोल्डर वायर ये लगेंगे। ये बोर्ड टूट सकता है या फिर ट्रैक भी टूट सकती है, तो इसको बहुत धीरे धीरे से निकालना है। इसमें टाइम लगेगा, लेकिन अगर मैं वीडियो स्क्रिप्ट करता हूँ या फिर कुछ कट करता हूँ तो फिर आपके समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैंने वीडियो थोड़ा आज बड़ा बन गया। ये देखिए ऐसे निकल गई अभी हमारे। अभी इसको डीशोल्डरिंग भी करेंगे और इसको ऐसे से बोर्ड में से रिमूव करेंगे।
और दूसरी नई आईसी इसमें डाल देंगे। और भी कुछ प्रॉब्लम है क्या इसमें, वो भी चेक करना है हमें, कैपेसिटर वगैरह थोड़ा सा ट्रैक का प्रॉब्लम है वो भी देख लेंगे। ये डी शोल्डर वायर शोल्डर लगे हुआ है, अभी इससे ऐसे हम निकाल लेंगे। एक एक पॉइंट को डी शोल्डर करना है हमें। टाइम तो बहुत लगेगा वीडियो में, लेकिन मैंने फुल प्रोसेस दिखाई, तो आप भी वीडियो पूरा देखना ताकि आप भी आईसी चेंज कर सकेंगे।
इस तरह से हमें ऐसे रिमूव करना है। ये देखिए ऐसे निकल गई है। अभी दूसरी आईसी भी मैं आपको दिखाता हूँ, जो नई आईसी मैंने लाई हुई है। थोड़ा लाइट कम हो रहा है तो मैं आपको टॉर्च लगा के दिखाता हूँ। आईसी का नंबर शायद नहीं दिखेगा आपको, लेकिन नए आईसी का दिखा दूंगा मैं आपको, क्योंकि मोबाइल कैमरे की इतनी क्लियरिटी अच्छी है नहीं। ये देख लीजिए पुरानी आईसी, ये नई आईसी अभी जो डाल रहे हैं, इसका देखिए। सेम जैसी पहले आईसी डाली थी वैसी अब उसी तरह से डालना है। ये देखिए पिन उतनी ही बाहर रहनी चाहिए बराबर। सेम प्रोसेस से फिट करना है आईसी को। ये ऐसे फोल्ड करना है। उसके पहले हमें इसकी पिन थोड़ी सी पहले सेट करनी पड़ेंगी, इसको एक बार बाहर निकाल के। प्लायर से हम इसको थोड़ा सा ऐसा कर लेंगे बाद में। ये देखिए ऐसा फोल्ड मारना है। अभी वापस से डाल लेते हैं। कुछ पॉइंट में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ जाएगा, उसको सेट करना पड़ेगा बराबर। ये एक दो पॉइंट में प्रॉब्लम आया, उसको सेट कर लेते हैं, जो आगे पीछे हो गए थोड़े। अभी इसको शोल्डरिंग कर लेते हैं हम। ये हो गई सेट आईसी। इस तरह से सभी पॉइंट शोल्डरिंग करने हैं। इसके ऊपर ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है, लेकिन शोल्डरिंग बराबर होनी चाहिए। अभी आईसी हमारी शोल्डरिंग हो गई। अभी इसको हीट सिंक फिट कर लेंगे हम।
इसमें कुछ कैपेसिटर भी चेक करने हैं। ये देखिए इसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है, इसको निकाल के देखते हैं हम। इसकी जो ट्रैक है वो थोड़ी सी लूज हो गई, तो इसको डीशोल्डर करके निकाल लेंगे और वापस से अगर प्रॉब्लम होगा तो नया डाल देंगे। आज नवरात्रि का फर्स्ट डे है, तो सभी को महाराष्ट्र नवरात्रि आज के दिन होता है स्टार्ट, तो सभी को महाराष्ट्र नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। ये कैपेसिटर निकाल के देखा हमने, ये सही है, कुछ इसमें नीचे से प्रॉब्लम नहीं तो उसमें से थोड़ा सा ऐसा उसका पार्ट जो है दोनों ऐसे के पॉइंट का वो थोड़ा ऊपर आ जाता है। दूसरा भी चेक कर लेते हैं हम। थोड़ा सा ट्रैक का प्रॉब्लम हो गया, इसको ट्रैक को साफ करके शोल्डर थोड़ा सा वायर ये करके फिट कर देंगे। और ये अभी हमारी ऐसी फिटिंग हीट सिंक फिटिंग हो गई चालू। इसके चारों नट प्रॉपर फिट करने हैं हमें। वीडियो ज़्यादा ही लंबी हो गई दोस्तों, लेकिन आपको फुल प्रोसेस समझ में आना चाहिए, इसलिए मैंने वीडियो लंबी बनाई। तीन देव आहे ना, 5 तीन देव लावले, 2 देव